रहीम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजिज़ा। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हम एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में चंद कंकरियाँ थी। अचानक उनसे तस्बीह की आवाज़ आने लगी जिसको सारी मजलिस सुन रही थी। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कंकरियाँ बारी बारी हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को दी, फिर हज़रत उमर और फिर हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हुमा के हाथ में दी तो उनके हाथों में भी तस्बीह पड़ती थी। लेकिन जब उनके अलावा और लोगों को दी तो वो कंकरियों ने तस्बीह पढ़ना बंद कर दिया।